ये डोमिनो स्टाइल मार्गरीटा पिज़्ज़ा बनाना इतना ज़्यादा इजी है कि इससे इजी और कुछ नहीं हो सकता। तो बस एक पिज़्ज़ा बेस लेना है, उसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस को अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे, कॉर्नर्स में भी बहुत अच्छे से स्प्रेड कर लेना और ऊपर से ऐड कर देंगे मोज़रेला चीज़। तो ये आपको भर भर के डालना है क्योंकि इससे इसका टेस्ट और ज़्यादा एनहांस होने वाला है। इसमें कंजूसी बिल्कुल मत करना। ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स और इसे बेक कर लेंगे 180 डिग्री पर 15 मिनट के लिए। और ये देखो चीज़ मेल्ट होता हुआ कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। बस इसे स्लाइसेस में कट कर लो और हमारा पिज़्ज़ा हो गया रेडी। तो बस यार खाओ पियो मज़े करो। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर।